शुरू करते हैं। मेरी तरफ से सबके लिए राम राम। पहुंच जा मैं आए हैं आज बांदकपुर के गार्डन में और मेरे साथ मोरे बड़े भैया, और हम लोग अब गार्डन में घूम रहे हैं। और घूमत घूमत हमें मिल गए मंदिर। तो हमने मंदिर पे सिर झुका और मंदिर पे सिर झुका के आगे। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Words now, pretty please. Yeah, you try to hide it, and you've gotten curious. So let your feelings out, stop playing dumb. 'Cause you know I am the fire, I got a feeling, oh. Don't you wanna come a little closer? फिर आ गए मैं बांदकपुर की मार्केट में भीतर, और भैया कितने लंबे लंबे बार है तो उसको कुत्ता भी भग गया। फिर थोड़ा पार्क में और घूमने के बाद फिर हम लोग चले गए खाना खाने के लिए। हमको सिखा दिया। खाना खाने के बाद हम फिर नाई की दुकान पे चले गए। भैया के लंबे लंबे बाल हो रहे थे, और हम लोग फिर बाल कटवाने के बाद मिलते अपन अगले ब्लॉग के लिए। सबके लिए राम राम, जय श्री।